ZX 10R वर्सेस यामाहा की RTF R1। चलिए देखते हैं इनमें से कौन सी ज्यादा पावरफुल है। सबसे पहले इंजन की बात करें तो दोनों ही बाइक में 999 सीसी का इंजन मिलता है और पावर की बात करें तो ZX 10R में 203 bhp की पावर और 114 Nm का टॉर्क जनरेट करता है और वहीं R1 में ZX 10R से थोड़ा कम 200 bhp की पावर और 112 Nm की टॉर्क देखने को मिलती है। ZX 10R की टॉप स्पीड 300 km/h तक जाती है और वहीं यामाहा R1 की टॉप स्पीड 299 km/h की है। और इन दोनों में से आपको कौन सी बाइक पसंद है कमेंट में जरूर बताना।